हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय शॉर्ट्स। तो आज मैं लेके आ गई हूँ मीशो से परचेज की एक बहुत ही खूबसूरत से ड्रेस मटेरियल का अनबॉक्सिंग। अगर आपको फुल डिटेल देखते हैं तो आप मेरे चैनल पे ज़रूर विजिट करिए, वहाँ पे आपको पूरी डिटेल वीडियो मिल जाएगी। ये बहुत ही ना 100% जो कॉटन फैब्रिक होता है ना, उस फैब्रिक का ये ड्रेस मटेरियल है। बहुत डिसेंट वाला पीस है। रेगुलर बेसिस में अगर आप ऑफिस वगैरह जाते हैं ना तो वहाँ पहनने के लिए तो मस्ट बाई वाला है। कपड़ा जो है ना, जो 200% कॉटन होता है, मैं वो बोलूँगी, क्योंकि ऑनलाइन इतना अच्छा कपड़ा मिलना अनएक्सपेक्टेड होता है, बट यहाँ रिसीव हुआ है। आपको नेक एरिया में अच्छे से एम्ब्रॉयडरी का वर्क मिल जाएगा। लेंथ विड्थ बहुत